अबे साले जब अच्छा हाँ क्या हुआ? छी, सर्दी थोड़ा ज्यादा था। आया आपके ऊपर? आपके ऊपर आया? सॉरी हाँ, वो कल ज्यादा थोड़ा मतलब ड्रिंक कर लिया था ना, तो सर्दी ज्यादा हो गया था, इसके लिए थोड़ा छींक आया। सॉरी हाँ। आपके ऊपर लगा है? आपके ऊपर आया? छींटा आपके ऊपर आया? हाँ क्या हो गया? लगा अच्छा, छींक आपके ऊपर आया क्या? ऐसा लगा मुझे। आया तो सॉरी हाँ। दो गिलास। अरे यार सर्दी बहुत हो गया है यार। 2 गिलास देना सादा, अपना बर्फ का भी चलेगा, सर्दी थोड़ा ज्यादा हो गया ना। वो क्या कल ज्यादा पी लिया था ना, इसके लिए ठीक हो रहा है। अरे तुम्हारे ऊपर आया क्या? अच्छा पूरा आया तुम्हारे ऊपर? अरे यार प्रैंक वीडियो कर रहा हूँ, वो देखो सामने कैमरा है। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.